हेलो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए तेज पत्ते और एक अदरक का टुकड़ा। उसको आप बाद में चॉप कर लीजिएगा। जैसे चॉप हो जाते हैं, एक ग्लास पानी लीजिए, देन उबलने के लिए रख दीजिए। जैसे उबलते हैं सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दीजिए और देन आपको कुछ टाइम इसके लिए ठंडा होने के लिए रखना है, ताकि एक इसे हम जार में कन्वर्ट कर पाएँ। जैसे ही कन्वर्ट हो जाएगा वैसे ही उसमें 1 टेबलस्पून हनी लीजिए, जो कि हनी आप उसमें ऐड कर दीजिए। देन ये आपका जो है काढ़ा तैयार हो जाता है 1 हफ्ते के लिए। इसको पीने का तरीका जो है, आपको डेली खाली पेट मॉर्निंग में 5 टेबलस्पून आपको काढ़ा लेना है। देन उसके बाद आपको आधा ग्लास गर्म पानी ऐड कर लेना है और सुबह